प्रीति जी आपके लिए शायरी है, ध्यान से सुनिएगा, बड़े ही प्यार से बनाया है। शायरी की एक लाइन भी अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तेरी उल्फत कभी नाकाम ना होने देंगे, तेरी उल्फत कभी नाकाम ना होने देंगे, तेरी दोस्ती कभी बदनाम ना होने देंगे। मेरी ज़िंदगी में सूरज निकले या ना निकले, मेरी ज़िंदगी में सूरज निकले या ना निकले, तेरी ज़िंदगी में कभी शाम न होने देंगे, तेरी ज़िंदगी में कभी शाम न होने देंगे।